हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल श्रीदेव डेयरी फार्म सालेड़ा में। हमने आप सभी पशुपालक भाइयों को बताया कि हम हमारे पशुओं की डीवॉर्मिंग करने के बाद में अच्छी फीड देते हैं। फीड के साथ साथ में हम हमारे पशुओं को मिनरल मिक्सर भी देते हैं। उसमें न्यूट्रीमिन गोल्ड चिल्लीटेड वाला यूज़ करते हैं। ये हम हमारी बछड़ियों को बचपन से ही 50-50 ग्राम डेली देते हैं। सुबह के टाइम में एक टाइम ही देते हैं और 50-50 ग्राम देते हैं। इनके शरीर की रिक्वायरमेंट के अनुसार इनको देते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।